सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में देश भर में राज्य सरकारों के बुलडोजर एक्शन पर दिशा निर्देश तय करेगा। पिछली सुनवाई के दौरान फैसला सुरक्षित रखकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त टिप्पणी की थी। वो सिर्फ उसी समाधान की बात करेगा जो पहले से कानून में मौजूद हैं। कोर्ट ने कहा था कि कोई भी कार्रवाई नियमों के मुताबिक ही होनी चाहिए। कोर्ट ने यह भी कहा था कि वह कोई ऐसा आदेश नहीं देगा जो व्यवस्थित तरीके से अतिक्रमण करने वालों के लिए मददगार हो। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाकर्ताओं ने अपनी दलील दी थी कि नियमों का उल्लंघन कर देश भर में बुलडोजर चलाए जा रहे हैं। किसी पर अपराध का आरोप लगने पर उसे सबक सिखाने के लिए उसका घर गिरा दिया जा रहा, जिससे न कोई नोटिस दिया जाता न ही जवाब देने का मौका। पिछली सुनवाई में 3 राज्य सरकारों की तरफ से दलीलें रखी गई थी, जिस पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा था कि किसी व्यक्ति पर अपराध का आरोप लगना उसका मकान गिराने का आधार नहीं हो सकता। सीधे किसी का मकान गिरा देना गलत है। अगर लोगों को 10 से 15 दिन का समय मिलेगा तो अपने निर्माण में सुधार कर सकेंगे। अगर वहाँ सुधार संभव नहीं तब अंतिम विकल्प के रूप में ही डिमोलिशन होना चाहिए। For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.